दोस्तों नमस्कार। ये हमारा आईएमसी का कफ केयर सिरप बहुत ही बेहतर, बहुत ही लाजवाब। ठंडी की शुरुआत हो चुकी है और हम सबको अब अपने स्वास्थ्य की रक्षा के लिए और खांसी दमा जैसी खतरनाक बीमारियों से बचने के लिए कफ केयर सिरप का सेवन करने से कफ की सारी बीमारी समाप्त हो जाती है और कोई साइड इफ़ेक्ट इसका नहीं है। बहुत ही उच्च कोटि का यह हमारा आईएमसी का कफ केयर सिरप है। इसमें तमाम प्रकार की जड़ी बूटियों से मिलकर के बना होता है। इसका सेवन हम गर्म गुनगुने पानी से 25 से 30 ml गर्म गुनगुने पानी के साथ चुस्की लेकर पिएंगे दोनों टाइम, सुबह दो और शाम को, तो हमारी खांसी ठीक हो जाएगी और जमा हुआ कफ बलगम वगैरह निकल जाएगा। दमे की बीमारी में यही बड़ा काम करता है। तो इस प्रकार का हमारा ये आईएमसी का कफ केयर सिरप, इसका सेवन हम भाइयों को जिनको कफ की शिकायत, जिनको खांसी